अस्सलाम वालेकुम। स्मार्ट ऑर्गेनिक पोल्ट्री यूट्यूब चैनल पे वेलकम। आज हमने अपने चूज़ों को बॉयल अंडा जो है वो मैश करके दिया हुआ है। छोटे चूज़े हैं तो हमने इसको बॉयल करके और अंडा मैश करके दिया हुआ है। दो तरीक़ों से आप अंडे इसको दे सकते हैं, या तो उबला हुआ अंडा दें या फिर ऑमलेट बना के दें। लेकिन ऑमलेट अंडा बनाने में आपको पता है जैसे कि तेल का इस्तेमाल होगा, ऑयल का इस्तेमाल होगा, कुकिंग ऑयल का, तो उसके अपने मुज़र सेहत असरात होंगे। तो जब भी आप अंडा कोशिश करें अपने चूज़ों को दें तो बॉईल करके दें, ताकि मैक्सिमम जो है वो सबसे ज़्यादा गजाइयत उसके अंदर अंडे के अंदर कायम रहे और वो उसका भरपूर फ़ायदा उठा सके, आपका चूज़ा या आपका ब्रीडर या बर्ड। तो आप बिल्कुल इसको, जैसे हमने इसको उबाल के इसको बिल्कुल छोटे छोटे क्योंकि चूज़ों को देना था, उन्होंने बिल्कुल मैश कर दिया है, बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस के अंदर कर दिया है। सर्दी हो या गर्मी हो, दोनों सूरतों के अंदर आप इसको लाजमी दें ताकि आपको एवरेज वज़न हफ्ते में पूरा मिल सके और आपका बर्ड भरपूर ग्रोथ कर सके। अस्सलाम वालेकुम।